हमने आपने सभी ने एक कहानी तो जरूर सुनी होगी कि भगवान ब्रह्मा जी ने सभी पक्षियों को रंग दिया था। अब ये बात सत्य है या झूठ बताएंगे इस वीडियो में। प्लीज हमारे चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर लेना। देखो, कहानी में बताया जाता है कि सभी पक्षियों ने सभा बुलाकर भगवान ब्रह्मा जी से रंग मांगा था और इस काम को मयूर को सौंपा गया था। लेकिन बात यहीं खत्म नहीं होती। मैंने अपने घर के बुजुर्गों से भी पूछा कि ये बात सत्य है या झूठ, और वो तो इस बात को सत्य मानते हैं। वैसे इंटरनेट भी इस बात को मानती है, बट क्लास 5 के कहानी के रूप में। मतलब इसका मेरे पास सही आंसर नहीं है। हाँ, मैं थोड़ा और जानकारी के साथ 6 जून को पार्ट 2 के रूप में जरूर बताऊंगा।